I believe the camera got reversed there. So what we need to do here is, as and when we are solving here, you need to solve as many problems as possible. I'm only giving you a few of samples. You need to solve as many problems that there are. If you take up your Bosco textbook or your Legends backside, there are a lot of problems. Even in your Dinesh, there are a lot of problems. For every single chapter, you should solve minimum 50 to 60 problems. Only then you can tell you will get the confidence to solve in your finals. Or else simply solving one or two sums that we solve in classwork, that will not fetch you. Let us move on to the next one. The radii of curvature of the faces of a double convex glass lens. The radii of curvature of the faces of a double convex glass lens are 10 cm and 15 cm. Its focal length is 12 cm. Calculate the refractive index and power of glass lens. So, the radii of curvature of faces of a double convex lens are 10 cm and 15 cm. So, I can take R1 as 10 cm. Yeah. And I can take R2 as minus 15 cm. Come to this. How did I take this data? One of them to be minus. He has clearly told double convex lens. Double convex lens. Ek radii idhar taraf aayega, ek radii udhar taraf. So ray chahe idhar se pass ho ya idhar se pass ho, ek radii will be taken in the opposite direction of the light travel. That's why. See, it is something like this. Ek radii idhar aayega, ek radii of curvature idhar aayega. So light aise pass hoti hai. तो एक पॉजिटिव ले लेगा, दूसरा नेगेटिव लेगा. दैट इज वाई R1 इज 10, R2 इज माइनस 15. क्लियर? दैट कैन बी री रिटन. R1 कैन बी रिटन एज 0.1 मीटर सेंटीमीटर टू मीटर कन्वर्जन. सेंटी मीन्स 10^-2. 10 इंटू 10^-2, 10 है. सेंटी की जगह पर 10^-2 लिखेंगे, क्या बनेगा? 10 डिवाइडेड बाय 1/100 हो जाएगा, तो 1/10 इज 0.1. सो सिमिलरली R2 को मैं लिखूंगा, माइनस 15 सेंटीमीटर है तो माइनस 0.15 मीटर आएगा. ठीक है? सो दैट इज योर बेसिक डेटा. देन ही हैज आल्सो टोल्ड फोकल लेंथ. फोकल लेंथ ऑफ इट इज गिवन एज 12 सेंटीमीटर, दैट इज 0.12 मीटर. क्लियर? Calculate the refractive index. Calculate the refractive index and power. Really simple question. Required formula here is, see, it is a double convex lens. Uske upar aapne ek formula sikha hai, lens maker's formula. 1/F is equal to N-1 1/R1-1/R2. Ye wala formula aapne pehle seekh ke rakha hai. So 1/0.12, just substitute N-1 1/0.1 minus of 1/-0.15. I hope now you are understanding minus ka kya kaam ho raha hai. So 1/0.12 is 8.33 equals N-1. Ye 1/0.1 or 1/0.15, ye minus minus plus ho jayega. 1/0.15 in your calculator, 1/0.1 in your calculator. So 10 plus 6.66 aa raha hai. Usko solve kare, theek hai. एंड फाइनली ब्रिंग आउट एन वैल्यू. आपको एन वैल्यू सॉल्व करने पर मिलेगा एन इक्वल्स 1.5. ठीक है? पीपल विल आर्ग एसआई यूनिट, देयर इज नो एसआई यूनिट फॉर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. आई होप इट इज क्लियर. लेट अस सॉल्व अनदर सम. March 2014 पेपर वॉज ओवर. So let me search for one more. Okay, let us take up this. We have solved 11th question of your Legends book. Let me solve the 13th one also. Theek hai? So problem number ke hisab se 4th one hoga. A glass lens of refractive index 1.6. A glass lens of refractive index 1.6 has a focal length 10 cm in air. तो पहले तो ये लिख लेंगे 1.6 क्या है.
एनजी है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास इज 1.6, फोकल लेंथ इन एयर, फोकल लेंथ इन एयर यानी जब ग्लास लेंस को हवा में रखा जाएगा तो उसका फोकल लेंस है 10 सेंटीमीटर यानी 0.1 मीटर, ठीक है. देन फाइंड द फोकल लेंथ व्हेन इमर्स्ड इन लिक्विड ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.33. एक दूसरा लिक्विड है 1.33, हैज टू बी वाटर, ठीक है. उसका फोकल लेंथ, फाइंड इट्स फोकल लेंथ व्हेन इमर्स्ड इन लिक्विड ऑफ दिस वन. तो फोकल लेंथ इन वाटर डब्ल्यू में पहचानना होगा उस लिक्विड में. ऑल्सो फाइंड द चेंज इन फोकल लेंथ, ऑल्सो फाइंड द ये एफ डब्ल्यू पहचानना है. एक और चीज, ऑल्सो फाइंड द चेंज इन फोकल लेंथ एफ डब्ल्यू माइनस एफ एयर, एफ डब्ल्यू माइनस एफ एयर पहचानना है. आई होप इट इज क्लियर. या आई जस्ट रिपीट द क्वेश्चन. अ ग्लास लेंस ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.6 हैज फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर इन एयर. फाइंड इट्स फोकल लेंथ व्हेन इमर्स्ड इन अ लिक्विड ऑफ 1.33 रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. ऑल्सो फाइंड द चेंज इन फोकल लेंथ, ठीक है. तो सिंपल फॉर्मूला ये है, 1 बाय एफ इन एयर इक्वल्स एन जी माइनस 1, 1 बाय आर 1 माइनस 1 बाय आर 2. सिंपल फॉर्मूला है, मैंने बताया था जब ये डिराइव किया था, एन जी बाय एन ए आता है यूजली, एन ए इज 1, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर इज 1, तो इसलिए यहां पर सिर्फ एन जी लिख के छोड़ दिया है, ठीक है. अगर सेकेंड केस के लिए, वाटर के केस के लिए लिखना हो, 1 बाय एफ डब्ल्यू इक्वल्स, ठीक है, 1 बाय एफ डब्ल्यू इक्वल्स एन जी बाय एन डब्ल्यू लिखेंगे, 1 बाय आर 1 माइनस 1 बाय आर 2. नाउ यू हैव अ डाउट, सर वाई आर 1 एंड आर 2 आर सेम, लेंस को बदलाया नहीं गया है, पहले लेंस को हवा में रखा गया, पहला फॉर्मूला आ गया, उसी लेंस को उठा के पानी में रखा गया तो एन जी बाय एन डब्ल्यू हो जाएगा, एफ जाके एफ डब्ल्यू हो जाएगा, रेडियाई ऑफ कर्वेचर बदलता नहीं है, एक बार लेंस ऐसा हो हमेशा वो वैसा ही होगा. आई होप इट इज क्लियर. सो दिस इज इक्वेशन 1 एंड दिस इज इक्वेशन नंबर 2. सॉल्व 1 डिवाइडेड बाय 2. व्हेन यू सॉल्व 1 डिवाइडेड बाय 2, ये आप लोग करना है आपको खुद, 1 बाय एफ ऑफ एयर बाय 1 बाय एफ डब्ल्यू इक्वल्स ये पूरा डिवाइडेड बाय ये पूरा, तो उसको जब सॉल्व करोगे यू विल गेट एफ डब्ल्यू बाय एफ ए, एफ डब्ल्यू बाय एफ ऑफ एयर विल बी इक्वल टू 1 बाय आर 1 1 बाय आर 2, ये पूरा सेम है, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है. बचेगा क्या? ये वाली चीज ऊपर आएगी, ये वाली चीज, अच्छा ये वाली चीज ऊपर आएगी, ये वाली चीज नीचे, तो एन जी माइनस 1 बाय एन जी बाय एन डब्ल्यू माइनस 1, कुछ इस तरीके से आपको इक्वेशन मिलेगा, ठीक है. सो एफ डब्ल्यू बाय एफ एयर इक्वल्स एन जी इज 1.6 माइनस 1 बाय 1.6 बाय 1.33 माइनस 1, ये आपको मिल गया, ठीक है. तो इसको आप सॉल्व करना, ये कहाँ से आए वैल्यूज यहाँ पर लिखे हैं, डन. तो आपको ये आंसर आएगा 3, तो एफ डब्ल्यू इज इक्वल टू 3 टाइम्स एफ ए, ठीक है. एफ ए कितना है, 10 सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा 3 इंटू 10 यानी 30 सेंटीमीटर, तो हमें एफ डब्ल्यू मिला है 30 सेंटीमीटर, यानी उस लेंस को हवे से उठा के पानी में रखेंगे, फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर से जाके 30 सेंटीमीटर हो गया, क्लियर. देन तो ये वाला सॉल्व हो गया, एफ डब्ल्यू डिफरेंस लेना है, ठीक है, एफ डब्ल्यू माइनस एफ ऑफ एयर, सेकेंड पार्ट ऑफ द सब क्वेश्चन, ठीक है. ये होगा 30 पहचाना हमने, पुराना है 10, तो 20 सेंटीमीटर इज योर आंसर. आई होप दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज क्लियर. तो आप लोगों को करना ये है, व्हाट यू गाइज कैन डू, दोज हु आर फोकसिंग ओनली फॉर पीयूसी, दोज पीपल लेट देम सॉल्व मिनिमम क्वेश्चन प्रॉब्लम्स, दैट ऑल्सो दैट विल बी अ वेरी वीक वे ऑफ अप्रोच टूवर्ड्स फाइनल एग्जाम. बट दोज हु आर रियली इंटरेस्टेड टू स्कोर आउट ऑफ आउट इन योर पीयूसी एंड ऑल्सो टॉप योर कॉम्पिटिटिव एग्जाम, उन लोगों के लिए करना ये है कि ये जो प्रॉब्लम्स मैंने करवाए हैं इनको करें, सॉल्व करें, ठीक है. और इसमें जब प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो देखना पड़ता है, देखो
जब एयर में था तो क्या हो रहा है फॉर्मूला, जब वाटर में था तो क्या हो रहा है, ठीक है। यानी जब लेंस एयर में होता है तो सिर्फ एक ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखा गया, ठीक है, क्योंकि नीचे डिवाइडेड बाय एन ए आता है जो एयर का वैल्यू 1 है, ठीक है। तो इस तरीके से और भी अलग अलग फॉर्मूलेज में वो, जैसे अभी इससे पहले हमने प्रिज्म का किया था, तो प्रिज्म को डायरेक्ट फॉर्मूला का सब्स्टिट्यूशन का एक क्वेश्चन आता है कभी कभार, प्रिज्म इज इमर्स्ड इन वाटर बोलते हैं, तो डायरेक्टली यू कैन जस्ट एन द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स शुड बी डिवाइडेड बाय वॉट एवर मीडियम इट हैज बीन इंसर्टेड इन। तो उस तरीके से आपको सीखना है, स्टेप बाय स्टेप आपको देखना है। यहाँ पर मैंने स्टेप्स नहीं लिखे हैं सो दैट यू स्ट्रगल अ लिटिल, फाइंड आउट वॉट द आंसर इज। यू हैव टू टेक दीज टू इक्वेशन, फाइंड द रेशियो ऑफ इट, ठीक है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, दिस डिवाइड बाय दिस आएगा, ठीक है, एंड आफ्टर दैट सब्स्टिट्यूशन एंड सॉल्विंग। तो कमिंग बैक टू माई बेसिक थिंग दैट आई वॉन्टेड टू टेल, यू नीड टू सॉल्व एज मेनी प्रॉब्लम्स एज पॉसिबल, ओनली देन यू विल गेट द कॉन्सेप्ट राइट। सी माइंड यू, इफ पीपल, इफ यू आर ऑफ द ओपिनियन कि सर मुझे थियरी 100% समझ में आ गया लेकिन प्रॉब्लम्स मुझे प्रॉब्लमेटिक हैं, तो मैं ये कहूंगा कि आपका थियरी आपने पक्का किया है, प्रॉब्लम्स नहीं आ रहे हैं, इसका मतलब आपका थियरी पक्का नहीं है, ठीक है। तो प्रॉब्लम्स जब आप करते हो समझ समझ के स्टेप बाय स्टेप, और हर प्रॉब्लम को कैसे डिवाइस करना है, ठीक है, मेनी स्टूडेंट्स फेस दिस इश्यू। आपको करना यह है, प्रॉब्लम स्टेटमेंट को सही ढंग से पढ़ना है, उसको ब्रेक थ्रू करना है, डेटा निकालना है और क्या पूछा है वो निकालना है। डेटा एंड टू फाइंड हैज बीन फाउंड आउट, आफ्टर दैट इट बिकम्स रियली ईजी। एंड मोर ओवर विच फॉर्मूला टू बी अप्लाइड फॉर वॉट सिचुएशन, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर प्रॉब्लम सेक्शन। तो ये आप सॉल्व करें, यहाँ पर लगभग 4 सम्स वी हैव डन, ठीक है। आई विल सी थ्रू, इफ वी नीड मोर वी विल सॉल्व मोर, ठीक है। एंड आपको करना ये है, दोज स्टूडेंट्स हु आर वर्किंग फॉर कॉम्पिटिटिव एंड एवरीथिंग, लेजेंड्स के सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर लें, ठीक है, बॉस को उठाएं, बॉस को के प्रॉब्लम सॉल्व करें, ठीक है। आपको एक पैटर्न समझ में आएगा, जब आप 50, 60, 50, 60 प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, यू गेट अ पैटर्न कमिंग आउट ऑफ इट, दैट इज वॉट मेक्स हेल्प्स यू टू बिल्ड योर माइंड ऑन दैट पर्टिकुलर चैप्टर। एवरी चैप्टर द स्ट्रॉन्गर यू गेट ओनली बिकॉज ऑफ द प्रॉब्लम दैट यू सॉल्व। सो सॉल्व एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स एज मच एज पॉसिबल अंटिल एंड अनलेस योर हैंड बिकम्स फ्री फॉर इट। आमतौर से स्टूडेंट्स प्रॉब्लम सेक्शन देखते ही दे विल स्टार्ट शिवरिंग, मेनी ऑफ देम फेस रियल डिफिकल्टी इन प्रॉब्लम्स। तो वॉट यू नीड टू डू इज सिंपल थिंग, स्पेंड मोर टाइम विद द प्रॉब्लम्स, इट विल बिकम ईजियर। इफ यू स्पेंड टाइम इट बिकम्स ईजियर, इफ यू डोंट स्पेंड टाइम देन इट विल बी अ बिग प्रॉब्लम बाई इट सेल्फ। आई होप वी आर क्लियर हियर, वी विल कंटिन्यू इन फ्यूचर। थैंक यू।